हरे रंग का सपना लेकर आया था अफजल इस माटी में। छत्रपति ने घुसा दिया भगवा उसके छाती में। ये शक्ति का नहीं भक्ति का प्रदर्शन है। जो हिंदू हित में काज करेगा वही देश में राज करेगा। जय श्री राम। क्योंकि हम अपनों के मन को समझते हैं। जो काम का नहीं वो मेरे किसी काम का नहीं। ये शक्ति का नहीं भक्ति का प्रदर्शन है। भक्ति का